तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू वीडियो। तो आज हम खेलने जा रहे हैं फ्री फायर मैक्स, जिसके अंदर हम अपने लक्ष्य दोस्त के साथ खेलने वाले हैं। क्या खेलने वाले हैं? हम खेलने जा रहे हैं हम खेलेंगे CS रैंक नहीं, क्लास स्क्वाड खेलेंगे और इसी के साथ डॉन वुल्फ भी। इसमें 2 गेम खेलेंगे, बाकी सब मेरे को नहीं पता। बस मेरे को एक प्ले गेम करना है, फिर मेरा 10 लेवल हो जाएगा। क्योंकि आपको बताइए मेरी दूसरी वाली आईडी बैन हो गई है। आपको मैंने उस टाइम जल्दी से बता दिया था, आपको मैं पूरी बात बताता हूँ। देखो, मैंने अपने एक दोस्त के साथ खेल रहा था गेम, ठीक है। मेरा दोस्त ना रात को ऑनलाइन चला गया, ऑफलाइन चला गया। तभी ना मैंने ना एक बंदे के साथ ना लॉबी के साथ खेल रहा था। मैंने उसको चौड़ में कह दिया कि आजा कस्टम बनाते हैं। मैं कस्टम में हार गया। उसने बोला कि चल आइए देखते हैं मैं आ गया होता है। सॉरी मैंने उसको आईडी दिया अपनी, उसने अपनी मेरी आईडी ले ली और अलग से उसने पैसे भी मतलब उसने पता नहीं क्या कहा। इसमें तो बहुत दुख हो रहा, मतलब सबसे रेयर इमोट तो बातों को रोकूँगा इस। अभी तो आपको पता होगा कि मेरा फेस रिवील का होगा। आपको बता दूँ तो मेरा फेस रिवील होगा तो होगा जब तक मेरा स्लिप प्ले बटन नहीं आ जाता तब तक मैं अपना फेस रिवील नहीं बताऊँगा अपना। गाइस प्लीज़, Free Fire India is set. मेरे बस कर दो सपोर्ट। 1 लाख कुछ ज़्यादा नहीं हो गया, बात नहीं। जल्दी से पहले ये कौन आया है भाई? तो बवाल चीज़ आया है भाई। चलो भाई जल्दी आ जा मेरे भाई। चलो खेलते हैं, डब्ल्यू से खेलूँगा दोनों को, बहुत अच्छे से मारूँगा, बहुत अच्छे से। चलो लक्ष्य भाई रुक जा मेरे भाई। नट जा रहा कैसा है? नट जा रहा है। अबे खड़ी हो रही खत्म भाई। अबे तो इसमें निपट गई इतना खत्म। ला 46 का डैमेज। 3 5 6 7 8। ये तो फ्लैश स्पीड से ही निपट गया। अल्लाह इतना लूट थक यार ये। हम सब ना थोड़े हम लेवल बढ़ाते हैं ना तो प्रो बनते आ जाएंगे। जैसे कि हीरोइक के ऐसे तगड़ा बंदे आएंगे। हमें ना अगली वीडियो में ना हम ना वो खेलेंगे CS रैंक और बैटल रॉयल भी खेल सकते हैं। चलो पहले ये बंदे को मार के आते हैं। मारना पड़ेगा लगता है। गैस नेट गया मेरा, नेट गया भाई। 99 + 9 हेड, येलो बॉडी, येलो हेड, येलो बॉडी, येलो हेड, येलो बॉडी, येलो बॉडी। ऐसे मत चलो, पता था मेरे दोस्त संभाल ले भाई, मेरे दोस्त संभाल लेगा। अबे क्या कर रहा है मेरा दोस्त? ले लाइव करके। अबे उसका नेट चला गया क्या? ले उसका नेट ही चला गया। ले यार, अबे यार हार गए यार। लड़की ने मार दिया, छोड़ मेरे लक्ष्य दोस्त को मार दिया भाई साहब। मेरे को इतना दुखी हो रही है लक्ष्य भाई। क्या कर सकता हूँ मैं अपने दोस्त को ले? नारे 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 तीन तक डांस पड़े। देखते आगे क्या होता है। चलो अभी इसको हेड पड़े इसके हेड। ओ भाई साहब क्या मार रहा है बंदा भाई, क्या मार रहा है भाई। मजा आ गया मेरे दिमाग को। इसको लगता बतानी पड़ेगी, इस पर ज़्यादा हो रही है। मेरे दो भाई, मेरे लक्ष्य भाई ने पेल दिया अच्छे से। हेलो गाइस, लक्ष्य इमोट दिखा दिया लक्ष्य मेरे भाई ने इमोट। लक्ष्य मेरे भाई ने इमोट दिखा दिया। आगे देखते हैं क्या होता है। आइए देखते हैं मलाम आ गया होता है भाई साहब। आगे देखते हैं क्या होता है। ओ लक्ष्य मार गैस, मैं दो मारूंगा आज। ये भाई बहुत बड़ी सिचुएशन है। ग्लू वॉल नहीं लग रहा। अब ग्लू वॉल का जल्दी ऑप्शन। ये अल्ले, अरे ग्लू वॉल का ऑप्शन हो ना। ये अल्ले ऐसे एक बार साथ भी गेमर की तरह एकदम इमोट दिखाऊंगा। मैं इसको इमोट आइए देखते हैं। मतलब मैं लूँगा एक्समेट और ये लूँगा। नहीं गन आइए गाइस, सॉरी गाइस, ये बहुत पावरफुल गन है, मैं बता नहीं सकता आपको, इतनी पावरफुल गन है ये। आइए अगर ये जल्दी से गन ले लेते हम। यार बताऊँ आपको हंसी की बारी, अपने दोस्त को बचाना चाहता हूँ। पहले अपने दोस्त को बचाना चाहता हूँ, ठीक है, उसके बाद खेलूँगा भी। ये ले जम गाइस, एक बंदा तो मर गया। वो है लक्ष्य मेरे भाई मार दे उसको। मेरे पास तू मैं मार देता हूँ। हेड पड़ने वाले थे मेरे।
लग जा। अरे मेरा ओए हिल क्यों नहीं पाया? हाँ भूल क्या वो उड़ गया। इस मेरी बहन के लिए रुक जा रही हूँ। अबे क्या है यार? चलो मैं खोल रहा हूँ जल्दी से। कहाँ पे हो? अरे यार क्या हाँ यार तेरी यार मेरी बहन ने बुला लिया गाइस। कोई बात नहीं, लड़की यार, लड़की भी चाहिए। मैं बोर हो रहा हूँ यार। लोग से भाई तो कुछ संभाल लिया कर यार, मेरे को रोना आ रहा है। मेरी आईडी बैन हो गई। कोई बात नहीं, हमें सुनने दिख जाए। बच गए मारे गई नोबड़ी। लग से मार दे मेरे भाई को, उसको मार दे, खत्म कर दे। तू खत्म करेगा मैं खत्म कर दूँ? चल मैं ही खत्म कर देता हूँ। मिस्टर बोम्बास्टर जिंगल में चल चलो गाइस, आखिरी राउंड। और आइए देखते हैं इसके अंदर क्या होता है। लगता मैं लेट के मारूंगा। ठीक है लक्ष्य, तू भी लेट के मार। लक्ष्य तू भी अपना लेट के मार। लेट के मारना हो गया तुम सबको। फटाफट हाथ पे डाउन पड़े। उठ मेरा हाथ में क्यों नहीं उठ रहा? मैं बोन जाऊँ, इसको ट्रिपल कर लेता हूँ। पड़ा उसको हेड। ये बंदी देखना गाइस, अगर ये मैच जिता दिया मैंने गाइस, हम जीत चुके हैं। और देखते हमारे कितने किल हैं। हमारे यहाँ 8 किल, मेरे लक्ष्य के 4 किल। तो अभी खेलना स्टार्ट करते हैं हम। हमारा मेरा लेवल बढ़ गया, 10 पर लेवल हो गया। देखो बोलते नहीं गाइस, कैली नहीं क्या अब यार, कुछ हो गया कुछ ना हो जाए। अरे डायमंड्स में कहाँ जा रहा है यार ये? कैसे मैं डांस खर्च नहीं चाहता। हट तेरी, डांस खर्च हो रहा है मेरा। हट लड़की का कैरेक्टर बना देगी मेरे को। हटा इस लड़की को, हटा। ये लड़की कौन है? मैं इस लड़की को नहीं जानता। ये लड़की है कौन? चलो गाइस, मैं दूसरा बंडल पहन के आ जाता हूँ। मैं स्टार्ट हो जा। हाँ ओरियन ले लो गाइस। हाँ ओरियन का ये भी नहीं है। फेस मास्क भी नहीं था मेरे पास। ये टी शर्ट बना दो, भाई को ठंडी लग रही होगी। ये बना दो, नहीं ये चाकू वाला बना दो, उसके कपड़े तगड़े वाले। और ये भी बना देता हूँ तगड़े वाले कपड़े। गाइस मेरे तो ये भाई भी यहाँ पे आ चुका है गाइस। मैं ना वो न्यू बना ले क्योंकि मेरे पास 3 घंटे के लिए 2 घंटे के लिए आज मैं जाके मारूंगा उसको बहुत अच्छा से। नीरो, इसको नाम नीरो मजा करूँ। नीरो नहीं क्या नीरो होगा। अभी क्या हो गया मेरे को? हटा देता हूँ। अरे मेरा दोस्त कहाँ चला गया? दोस्त और गाइस मेरा दोस्त हैकर बन गया। तो उसको लाइक करता हूँ तब आएगा। हैकर है भाई, हैकर गाइस। मेरा दोस्त हैकर बन चुका है गाइस। क्या करूँ भाई? हैकर है भाई, हैकर मेरा दोस्त हैकर है। हैकर किंग से ही बड़ा हैकर गाइस ये लगता है गाइस। इसको मैं सब्सक्राइब कर लेता हूँ, मैं लाइक कर लेता हूँ। उसका आगे मुझे उसको मैं पहले ग्रुप से निकलता हूँ, फिर ये मेरे को रिक्वेस्ट भेजेगा। रिक्वेस्ट भेज भाई, आ जा। आ गया क्या बोलते रखलॉय में जाता हूँ, देख के आता हूँ कुछ भैया पास में जाता हूँ, फिर जाऊँगा कुछ लेने। आता हूँ वापस से मैं दिखाता हूँ। अब गन में जाऊँगा, अमेजोन में उसको करता हूँ कस्टमाइज। ये करा कस्टमाइज स्टार्ट पे तो फायर्स हो गया। मैं मेरे को अपने दोस्त को दिखाती कुछ तो पहले इसको डाउनलोड कर लिया यार, एक्टिव करके डाउनलोड कर लिया। डाउनलोड हो गई भाई सबका लग रही है गन, मज़ा आ गया देख के। इसकी गन स्किन नहीं है भाई, खाने को तो योगा इसकी भी है मेरे पास। जब कितनी तगड़ी है देखो, कितनी तगड़ी है। ठीक है आ जाओ। ओ बस अब ये क्या है? आ जाओ। ये भी है मेरे पास सब है यार। बस क्या मोए मोए रेडी करता हूँ और खेल रहा है बैटल रॉयल। बैटल रॉयल इतनी जल्दी स्टार्ट हो सकता है मुझे पास सब पता है। जैसे अगर मेरे को आपका फेस रिवील देखना है तो मेरा डायमंड नहीं, जब तक मेरा गोल्डन प्ले बटन नहीं आ जाता तब तक मैं फेस रिवील नहीं करूँगा। तब तक मैं फेस रिवील नहीं करूँगा। मैं तो नहीं करूँगा तब तक नहीं करूँगा। अरे मेरे यहाँ से बाइक गई है, कट मार का हाथ मार रहा है तू। मुझे दिखाता यार, मेरे पास 2 गेम
दो और लेवल बढ़ा देना तो खेल सकता हूँ मैं अपना बैटल रॉयल। यहाँ पे मैंने चलो भाई सब बार स्किन करता हूँ गन वाले में करने जा रहा हूँ। ये ले का ये ले कौन मार देता हूँ और पेन तक ही निकले मेरे पास। पेन तक लाने के साथ 7 दिन के लिए मेरे पास तो देख कर ले तो 7 दिन के लिए और हो गई तो वापस से बड़ा वाला मार सकता कोई बात नहीं, छोटा वाला मार देता हूँ। चाकू का मिल गया, चाकू का भी एक्टिव कर लेता हूँ, सबका एक्टिव कर दूँगा। ये भी मिल गई, इसकी भी एक्टिव कर लेता हूँ। ओके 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 वापस से लगता है 10 हो जाएगा शायद। यूएमपी की मिल गया, यूएमपी की भी मिल लेता है उसको ले और ये भी ले लेता हूँ तो शायद। हाँ थोड़ी और ज़्यादा दिन का मिल गया। अब मैं खेलूँगा क्या हो गया से मेरा डांस कुछ ऐसे कर लेंगे। वाह क्या मस्त मोटो आए, मज़ा आ गया देख के। हाँ बच्चा गया मजे कोबरा 50 चल स्टार्ट कर भाई। 22 का स्किन मारता हूँ, 10 का स्किन मारता हूँ, 10 का स्किन नहीं मारूंगा। ऐसे भी खेलेंगे वो करेंगे CS नहीं क्लास स्क्वाड खेलेंगे। अभी हम क्लास स्क्वाड खेलेंगे और उस पर जाएंगे और मारेंगे। एक और मारता रुक जाओ, नहीं अब नहीं मारूंगा, बता देता हूँ। बैटल रॉयल में लगा भाई, चल बैटल रॉयल लगा, स्टार्ट कर बैटल रॉयल। मैं पानी पी के आ रहा हूँ। आगे इसमें पानी पी गया। अब यार तक स्टार्ट में कट कर यार, कट कर इसको, कट कर। हाँ कट कर। अब लगा CS रैंक प्लस कर लगा दे। ये भी स्टार्ट में हो गया यार, स्टार्ट हो गया। मैं सोच रहा हूँ बुला रही रैंक ला रहा हूँ। हाँ इसमें मेरी बात समझ आ रहा है, कुछ बोल रही थी। चलो वैसे मैं खेलना स्टार्ट करता हूँ। ये स्टार्ट हो रहा, स्टार्ट हो गया। जाहल मान गया नहीं कि साथ रहे जाहल बोलते स्टार्ट हो गया। Free Fire India क्या स्टार्ट हो गया मेरा तो स्टार्ट हो गया। Shall we give them a sweet dream or a nightmare? स्टार्ट हो गया मेरा तो स्टार्ट हो गया। I've done this 1,000 times. स्टार्ट हो गया Virtual reality. मेरा तो स्टार्ट हो गया। स्टार्ट हो गया मेरा तो स्टार्ट हो गया। गाइस बस मैं बोलूँगा और कुछ नहीं बोलूँगा। कुछ लगा क्या बोलूँ गाइस, अब साथ मेरी गेमिंग देखना। गाइस मैं इस मार के रहूँगा, अब देखना मैं कुछ नहीं बोलूँगा, शांत रहूँगा बस। अब तो मैं आगे से बोल दिया इस मारूँगा, देखो मैं इस मारने को नट गया भाई, नट गया आगे कितना बड़ा किल चोर भाई। हेड भाई क्या मारे लड़की मारे तो सर करनी चाहिए। लक्स आ जा यार, वापस देखो कैसे मार रहा है इसने, कैसे मार रहा है दिखा भाई मेरे को, दिखा 252 का। अरे मार लक्स है, अरे मार दे मेरा भाई। ये देखिए मरेगा यार, पूरी पल को लगा दे रहा मर जा नहीं मैच हारेंगे पूरा। मैच करवा दो भाई, और मैच करवा दो तुम सारे, हरवा दो मैच, कोई दिक्कत ना, हरवा दो। अगले मैच में देखेंगे तुम, और तू भी हरवा दे, ले चल बहुत मारते हैं मैच हरवा दो। चल मैं कह रहा हूँ तू मैच हरवा दे, चल तेरे से होगा भी नहीं कुछ, तू करेगा 1v2 वैसे भी। 500 लेके पूरी स्क्वाड आई है, G18 से मार रहा है वो लड़की तो तगड़ा खेल है, पता नहीं क्या करती है यार लड़के को। कम यार मर जाना यार, कम यार करते हैं, कम यार बोल रहा हूँ, मर जा जब तक बोल रहा हूँ, कम मर जा मेरे भाई, तो उनके सामने नहीं टिक पाएगा तो नहीं टिक पाएगा। जा इस पर चढ़ जा ना, रोब्लॉक्स खेल रहा है तू, मरेगा भाई तू, आगे हो तो ना मर गया भाई तू, आगे देखते क्या होता है। मर जा भाई, कैसे कुछ नहीं होता भाई, मर जा
जा भाई, मर जा। Triple takedown. बस अगले राउंड में एस मारूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए मैं एस मारूंगा P90 से। इस बार मैं एस मारूंगा P90 से, चाहे कुछ भी हो जाए P90 लेके एस मारूंगा। Your deepest fear always catches up to you. P90 से एस मारूंगा, चला कुछ भी हो जाए। आइए देखते हैं लाइव, P90 से मारूंगा आज मैं। मारूंगा भाई, मैं मारूंगा। ये गए भाई सब, ये गए। अब तस्वीर लगा लग, सब तस्वीर लगा वहाँ पे, लगा दिया। P90 ले रहा हूँ, मारूंगा अपनी जाके। अब ये गए सब मेरे को गुस्सा हुआ, मैं एक मारूंगा ताकि हो जाए। मैं मारूंगा वैसे चाहे कुछ भी हो जाए। एक बंदा साढ़े कितना किल चोर कर रहा है तुम। उसको कोई रिवाइव कर दो, 4th नंबर वाले को, उनकी डेड टीम का कोई रिवाइव कर लो। First doom. पहले मेडिकेट मार लो, तो मेडिक यहाँ पे। Double takedown. नेट गया भाई, एक पिल गया, एक नॉकडाउन है वहीं पे। नेट आ जा आ गया। प्लीज स्क्वाड मेरे को देख लेगा इस मेरी पूरी टीम। बस खत्म, हेडेड। अगर मैंने इस मारा तो आपको लाइक सब्सक्राइब करने पड़ेंगे। इसको रिवाइव ऑन दो, नल्की मिल जाएंगी। ये जंप मार के आ रही, जैसे मेरे को हेड मार ली, निकल पहले। तो तू खड़ा होता है, तू पसंद करती रहती है हमेशा। Double takedown. हो गया। और तू कहाँ भाग इधर आ तू। Triple takedown. इस मारूंगा जो चाहे कुछ भी हो जाए। इस लड़की ने मेरे को सच को मैं इस मारूंगा। अगर मेरा एस हो गया तो आपको लाइक एंड सब्सक्राइब करना ही पड़ेगा, और शेयर भी करना पड़ेगा, कमेंट भी करना पड़ेगा। और आपने नहीं करा तो देख लेना गाइस, प्लीज़ कर दो। मेरा कहाँ कर दो, दूसरी गन लेता हूँ। लाइक एंड सब्सक्राइब करो, करना ही होगा। अब गाइस देखते आगे के। गाइस आपको लाइक एंड सब्सक्राइब करना पड़ेगा, गाइस प्लीज आप लाइक एंड सब्सक्राइब करना पड़ेगा, प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब करो। करो। Resources here. करो। Thanks. Want it, thanks. कुछ भी हो जाए लाइक एंड सब्सक्राइब करो। Interactive here. निकल दो पानी लोगों को। गाइस बंदे तो नहीं मिल रहे। पक्का मेरे से एक बंदा पिटे। आगे देखते क्या होता है। चलो अब मैं ट्रैम्पोलिन से जंप करके नहीं जाऊंगा, अभी दिमाग खराब हो जाता है। इससे जंप करके जाता हूँ। अब हम फेंक दे गाइस। जल्दी से ड्रॉप चार्ज करने चलता हूँ। चलो ड्रॉप चार्ज कर लेता हूँ, जल्दी ड्रॉप चार्ज हमारे भाई, जल्दी हो। चार्ज हो गए। बॉडी खत्म। 500 रुक जाओ, रिवाइव करने दे। लगता भाई रिवाइव हो जाओ, रिवाइव हो गया। आग लोगों लगा दी मैंने। कोई दिख नहीं रहा गाइस, पक्का ऊपर है शायद। एक बंदा ऊपर है, मेरी एक लड़की। ऊपर किलो मेरे साथ 3 किलो सॉरी। AW निकालूंगा, अब मारूंगा इस बंदे के। बस निकले आज बंदे को। AW अच्छे से मारूंगा इस बंदे के। आज इस बंदे के AW अच्छे से भरने पड़ेंगे, तब जाके मरेगा। इस बंदे के आज AW सच्ची में भरने पड़ेंगे। आजा आ, बस बेटे तेरे लगेंगी ऐसे गोलियाँ। ले ट्रिपल किल, 3 किलो गए ट्रिपल किल के साथ। क्या हुआ आगे देखते क्या होता है। यहाँ से मैंने सामान ले लिया है, उसका फायदा है। Even the sweetest of dreams have ये sharp भी ले teeth. लेता हूँ हार्ट, ये भी हार्ट ले लेता हूँ, ये भी हार्ट ले लेता हूँ, ग्लोवल भी ले लिया। ऐसा जो अब देखते हैं, जल्दी से हम गन लेते हैं और आज हम अच्छे से इनको बताएंगे। और अच्छे से इतना अच्छे से मारूंगा, इनको इतना अच्छे से मारूंगा कि देखते रहेंगे गाइस। हाँ मजा आएगा इनको गाइस मारने में। चलो गाइस आ जाओ, ये बंदा आ गया, इसको इतनी अच्छे से मारूंगा ना। तो जाओ चलो लक्ष्य भाई, रुक जाओ मैं लेते रुक। अबे नूबड़े रुक जा, AW निकाल के मारने दे मेरे को। बस एक ही बारी में मार दूंगा, देख लेना। 1 2 3 सब खत्म। 1 2 3 सब खत्म। 1 2 3 सब खत्म। देखा इसे 3 बार 1 2 3 कर दिया, खत्म सब। इस स्क्वाड को खत्म कर दिया। इस इमोट देखो, इमोट लक्ष्य ने जीता है। अच्छा ये प्रो हो गया मेरे साथ। The sweetest of dreams have ये बेटा नहीं है, अच्छा
अच्छा बच्चा मेरे Resources साथ here. खेल खेल के प्रो हो गया है। ओके लक्सड़े लाक्सू लाक्सू Resources here. लाक्सू लक्स लक्स Head आइए there. देखता हूँ आगे क्या होता है। चलो भाई इनको चलो दवाई चल ले। ये कौन सी करना है? सोचना दो गाइस, सोचना पड़ेगा। कौन डैमेज कर रहा है? रुक यार सोचना पड़ेगा गाइस। सो हट माइंड दे रहा First क्या है? doom. कब से देख रहा हूँ तो चिल्ला रहा है मेरे सामने। निकल ऐसे और तू निकल चल। रिवाइव कर रहा है तो उसको अब यार ले लूँ क्या? लेना पड़ेगा। मेरी स्क्वाड ही खत्म कर देगी सबको। ठीक है स्क्वाड बाहर बाहर सारे बंद है। बूम पार्टी का शॉट 50 गन। सोचूं वापिस जाके ले लूं। हाँ सोच रहा हूँ शायद ले लूं कि नहीं लूं। मैं नहीं ले रहा। अपने सुगंध में अच्छे से पहनूंगा। राजा काम करता हूँ। ये ले बुया गाइस मोटी मोटी मोट बस बुया हो चुका है। हम जीत चुके हैं गाइस। तो चलो गाइस आजा लॉबी में। आ जाओ लॉबी में। लॉबी लॉबी Your mindscape is mine to reshape. तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके अभी मिलेंगे। रुक जाओ। चलो गाइस आगे देखते हैं। लक्ष्य भाई मेरा लड़की बन चुका है। मेरा अच्छा दोस्त बन चुका है। लड़की भाई लक्ष्य मेरा लड़की बन चुका है। लक्ष्य भाई लड़की बन चुका है। ओ भाई से मेरे को पता नहीं था लक्ष्य भाई लड़की बन चुका है। अरे लक्ष्य भाई आज लड़की बन चुके हो। अरे भाई माइक ऑन करो लक्ष्य भाई। ठीक है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। गुड बाय। ओपो।